वेलकम बैक दोस्तों, मैं सुमित और आप देख रहे हैं ई फार्मेसी। दोस्तों, बदलते मौसम के साथ जुखाम खांसी आम समस्या है। खांसी एक नेचुरल रिफ्लेक्स है जो आपके लंग्स की सुरक्षा करती है। खांसने से आपके फेफड़ों की नली में छिपी हानिकारक चीज़ें साफ होती हैं, लेकिन कई कफ वायरल इन्फेक्शन जैसे कोल्ड और फ्लू से पैदा होते हैं। जहाँ कई बार कफ अपने आप ठीक हो जाते हैं, वहीं कभी कभी आपको कफ के लिए दवा भी लेनी पड़ सकती है। सभी कफ एक जैसे नहीं होते, तो दवा भी एक तरह की नहीं हो सकती। सामान्य तौर पर खांसी दो प्रकार की होती है, कफ या बलगम वाली खांसी या सूखी खांसी। कफ और बलगम वाली खांसी। अगर आपको कफ वाली खांसी है तो ऐसा कफ सिरप लेना चाहिए जो इस कफ को आपके फेफड़ों से बाहर निकाले। इसके लिए एक्सपेक्टोरेंट सिरप आते हैं। तो दोस्तों, इसी क्रम में मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ मैक्लोड्स कंपनी का मैकबेरी एक्सटी एक्सपेक्टोरेंट सिरप, जो कि कफ और बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही असरदार सिरप है। तो दोस्तों, आइए बात करते हैं इस सिरप के बारे में, जिसमें मुख्य रूप से 4 प्रकार के साल्ट पाए जाते हैं। नंबर 1 टर्बुटालिन, नंबर 2 एम्ब्रोक्सिल, नंबर 3 गुआनफेंसिन, नंबर 4 मेंथोल। तो दोस्तों, आइए जानते हैं ये साल्ट कैसे काम करते हैं। नंबर 1 टर्बुटालिन सल्फेट, जो कि एक एंटी कॉन्ट्राएक्शन मेडिकेशन जो कि बीटा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर एगोनिस्ट होती हैं और ये इन्हेलेशन की प्रोसेस को रिलैक्स करवाती हैं, जिससे अस्थमा एवं सांस लेने में तकलीफ नहीं होती। नंबर 2 एम्ब्रोक्सिल, जो कि म्यूकोलिटिक एजेंट है और यह सेप्टम की थिकनेस को घटाता है, जिससे खांसी कम हो जाती है। एम्ब्रोक्सिल मुख्य रूप से म्यूकस की एबनॉर्मल सीक्रेशन को कम करता है। नंबर 3 गुएफेंसिन, यह एक प्रकार का एक्सपेक्टोरेंट होता है जो कि चेस्ट के कंजेशन को दूर करने में मदद करता है, जिससे कफ के दौरान हो रही चेस्ट कंजेशन दूर हो जाती है। नंबर 4 मेंथोल, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि पेपरमेंट और मिंट ऑयल से पाया जाता है और यह रिनिटाइड्स के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है, जो कि अपर रेस्पिरेशन ट्रैक्ट और एलर्जिक इन्फेक्शन को दूर करता है। तो दोस्तों, ये था इस दवा में पाए जाने वाले साल्ट के बारे में। तो आइए अब जानते हैं इसको लेने की विधि के बारे में। दोस्तों, इस सिरप के इस्तेमाल से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें और यदि आप स्वयं इसे लेना चाहें तो एडल्ट डोज में इसे 10 ml दिन में 2 बार यूज कर सकते हैं और यदि आप बच्चों को इसे देना चाहते हैं तो आप इसे कम से कम 6 साल से ऊपर बच्चे को 5 ml तक यूज करा सकते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इससे होने वाले कुछ दुष्परिणामों के बारे में, जैसे उल्टी, दस्त लगना, पेट खराब होना, खुजली होना, सिर दर्द इत्यादि प्रकार की छोटी बड़ी समस्याएं हो सकती हैं। इसलिए दोस्तों, आप अपने डॉक्टर की सलाह से ही इस सिरप को लें। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी, हमें कमेंट कर जरूर बताएं और लाइक करें और इसी प्रकार की रोचक जानकारी के लिए हमें सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।